So next problem we will discuss, that is the fourth one, that is the Malik Gas Agency, that is the Chandigarh Union Territory it is. So Union Territory, there are in our India there are 7 Union Territories are there. So in that Chandigarh is one Union Territory. Okay. So Malik Gas Agency is there in Chandigarh Union Territory. Purchase some gas cylinders for industrial use. So that Malik Gas Agency, he purchased the gas cylinders for industrial use of rupees 24,500. So 24,500 rupees he purchased the gas cylinders. This 24,500 becomes the taxable value. Okay, taxable value. Okay, so you should remember taxable value. If they are given the GST percentage also they are given, and sold them to the local customers for rupees 26,500. This is also taxable value. Find the GST to be paid at the rate of 5%. So they are given the GST rate as 5%. And hence the CGST and UTGST. So in state government is there, state government, state GST is there. Then we will write as SGST. Okay. But if it is union territory is there, union territory, that is UTGST. We will write GST as UTGST. It indicates Union Territory Goods and Service Tax. Okay, to be paid for this transaction. For union territories, there is a UTGST instead of SGST. So instead of SGST, we will utilize what? UTGST. Okay. So उन्होंने दिया है एक मलिक गैस एजेंसी है उन्होंने इंडस्ट्रियल सिलेंडर लिया है गैस सिलेंडर लिया है सो कितने को 24,500 को ये 24,500 क्या है टैक्स टैक्सेबल वैल्यू है ओके सो विल राइट फर्स्ट आपको फाइंड आउट करना है इनपुट टैक्स कितना है सो इनपुट टैक्स आप कैसे फाइंड आउट करोगे इनपुट टैक्स प्लीज अंडरस्टैंड एट द टाइम ऑफ chain of trading GST, GST trading chain, whenever we are calculating और हम कर रहे थे उधर आया था wholesaler, wholesaler कितना रुपीस को लिए थे उन्होंने 200 रुपीस को एक watch लिया था किससे manufacturer से okay ये 200 कैसा है ना वैसा ही एक 24,500 है okay 12% में लिया था 12% GST था उधर इधर कितना था जीएसटी कितना है 5% जीएसटी है ओके सो ये 200 कैसा था ना वैसा ये 200 क्या है टैक्सेबल वैल्यू है वैसे ही टैक्सेबल वैल्यू इधर कितना दिया है 24,500 दिया है सो पहले आपको इनपुट टैक्स फाइंड आउट करना है इनपुट टैक्स आप कैसे फाइंड आउट करोगे 200 इनटू 12% ऑफ दैट ओके 12% ऑफ 200 आपको फाइंड आउट किया तो आपको मिलेगा इनपुट टैक्स ओके सो वैसे इधर आपको इनपुट टैक्स फाइंड आउट करना है तो 5% ऑफ 24,500 आपको करना है ओके सो सी हियर इनपुट टैक्स आपको फाइंड आउट करना है सो इनपुट टैक्स फाइंड आउट करने के लिए आपका जीएसटी रेट कितना है सो आई विल राइट हियर जीएसटी इज इक्वल टू 5% सो 5% जीएसटी है सो इनपुट टैक्स फॉर द मलिक एजेंसी कितना हुआ 5% 5% ऑफ कितना 24,500 ये इनपुट टैक्स हो गया सो 5% 5 × 100 इंटू 24,500 ओके आई होप यू आर अंडरस्टैंडिंग ये दो कैंसिल हो गए सो 5 × 5 = 25, 5 × 4 = 20, 22 = carryover, 2 = here, 5 × 2 = 10, 10 = 12. So answer is 1225. So 1225 is the input tax over here. Input tax. Okay. I hope you are understanding input tax itna hua. Aapko baad mein find out karna hai output tax. So output tax aap find out karenge. Output tax is nothing but same concept. Lekin either taxable value kitna aega? 26,500 आएगा, so 5% of 26,500, okay? So 5% मतलब 5 / 100 into 26,500, so 26,500, so 26,500, so ये दोनों, these two will cancel. If you multiply this one, 5 × 5 = 25, 5 × 3 =
5, 6 are 30, 32. Then 5, 6 are 30, 32. 5, 2s are 10, 10, 3, 13. Okay, so this is cancel. So, kya hua? 13,1325. Ye ho gaya output tax. Okay, so aapko GST payable find out karna hai. So, GST payable kaise find out karoge? GST payable. So, GST payable aap kaise find out karoge? Output tax minus input tax. So output tax kitna hai? Output tax 1325 hai minus input tax kitna hai? 1225 hai. So kitna hua? Rupees 100. So rupees 100 is the answer. So GST payable kitna hai? Rupees 100. So what they ask? Find the GST to be paid at the rate of 5% and hence find CGST and UTGST. So CGST is nothing but half of GST. So CGST आपको find out करना है. So CGST is nothing but GST का half. GST का half कितना है? GST कितना है? 100 rupees है. So उसका half is nothing but rupees 50. So 50 rupees हो गया. वो CGST हो गया. और आपको find out करना है UTGST. UTGST Union Territory को आपको आएगा UTGST. Okay? Instead of किसके बदले में ये UTGST है? SGST था लेकिन इधर आएगा UTGST because चंडीगढ़ क्या है? ये यूनियन टेरिटरी है. ओके, सो UTGST का सेम एज GST अपॉन 2, इसका हाफ होगा. सो 100 डिवाइडेड बाय 2, दैट इज आल्सो सेम एज रुपीज 50. ओके, आई होप यू अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट. So next problem we'll discuss, that is the fifth one. Messrs Beauty Products paid 18% GST on cosmetics worth rupees 6000 and sold to a customer for rupees 10000. So अभी आपको मालूम रहना चाहिए ये 6000 क्या है? Taxable value है. Similarly for input tax find out करने के लिए ये taxable value है, और output tax find out करने के लिए क्या है? ये taxable value है. ओके, सो इसके ऊपर आपको tax लगाना है. ओके, सो 10,000. What are the amounts of CGST and SGST shown in the tax invoice issued? ओके, सो आपको concept find out करना है. सो concept find out करने के लिए पहले आप output tax find out करेंगे, और rate of GST कितना है? Rate of GST, that is nothing but percentage. कितना percentage GST दिए हैं? 18%. Okay, so 18% इतना लिखेंगे हम. पहले हम input tax find out करेंगे. So input tax is how much? Input tax is nothing but 18% of this one. Okay, so 18% of 6000. So 18% of means it is multiplication. Don't confuse here. Of, or you can keep multiplication, both are same. 18% means 100 into 6000. So these zeros will cancel. 8 sixa it is 48. It becomes 108. 18 sixa it is 108 and the zero. Okay, so rupees 1080. So rupees 1080 is the input tax. Afterwards you want to find out what? Output tax. So output tax is nothing but how much? Output tax is nothing but 18% of this one. Okay, so 18% of, you can multiply, keep the multiplication of 10,000. Okay, so 18% means we can write it as 18 divided by 100 into 10,000. It is 10,000. Okay, so 10,000. So these zeros will cancel. 18 into the zero, so 1800 rupees. 1800. Okay, so 1800 is the output tax. Input tax is 1080. So you can find out the GST payable. So GST payable is how much? Output tax minus input tax. So output tax kitna hai? Output tax hai, always output tax greater rehta hai input tax se.
सो आउटपुट टैक्स इज 1800 और इनपुट टैक्स इज 1080, सो कितना आएगा 720, ओके सो 720 आएगा रुपीज 720। सो ये हो गया जीएसटी। आपको फाइंड आउट करना है क्या सीजीएसटी और एचजीएसटी। सो आपको मालूम है सीजीएसटी क्या होगा, सीजीएसटी क्या होगा, सीजीएसटी इज नथिंग बट जीएसटी का हाफ, सो जीएसटी का डिवाइडेड बाय 2। सो जीएसटी कितना है, जीएसटी 720 है। रेट ऑफ जीएसटी आई एम नॉट टॉकिंग, रेट ऑफ जीएसटी 18% है, लेकिन जीएसटी इन अमाउंट रुपीज कितना है 720 है डिवाइडेड बाय 2, सो 2 × 360, सो रुपीज 360 इज द आंसर। सो सीजीएसटी कितना है रुपीज 720 डिवाइडेड बाय 2, 2 × 2, 3 × 6 × 0, सो 360 रुपीज, ओके सो 360 रुपीज सीजीएसटी हो गया। सो एचजीएसटी कितना है, एचजीएसटी इज इक्वल टू सीजीएसटी रहता है, यू कैन कीप लाइक दिस। सो ये कितना हो गया, ये भी कितना हो गया 360 रुपीज, ओके आई होप यू अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट। नेक्स्ट वी विल डिस्कस नेक्स्ट प्रॉब्लम, दैट इज द सिक्स्थ वन। प्रिपेयर ए बिजनेस टू कंज्यूमर, बी टू सी इसको हम बोलेंगे बिजनेस टू कंज्यूमर टैक्स इनवॉइस। सो हाउ टू ड्रॉ द टैक्स इनवॉइस एंड वी डिस्कस द टैक्स इनवॉइस यूजिंग गिवन इन्फॉर्मेशन। राइट द नेम ऑफ द सप्लायर, सो आपको नेम ऑफ द सप्लायर लिखना है, एड्रेस लिखना है, स्टेट लिखना है, डेट लिखना है, इनवॉइस नंबर लिखना है, जीएसटी आई एन एक्सेट्रा, ये सभी आपको आपके टैक्स इनवॉइस में रहना चाहिए। सो टैक्स इनवॉइस मतलब आपने स्टडी किए थे टैक्स इनवॉइस ऑफ गुड सप्लायर, टैक्स इनवॉइस ऑफ गुड्स सप्लायर गुड्स एंड टैक्स इनवॉइस ऑफ सर्विसेस। सो टैक्स इनवॉइस ऑफ सर्विसेस, ये दो टैक्स इनवॉइसेस आप स्टडी हमने सिखाए थे, ओके ये दो आपने स्टडी किए थे। सो उसमें से एक आपको सॉल्व करना है, देखो प्रिपेयर बिजनेस टू कंज्यूमर टैक्स इनवॉइस यूजिंग गिवन इन्फॉर्मेशन। सो कंज्यूमर को हम दे रहे हैं, राइट द नेम ऑफ द सप्लायर, एड्रेस ये सभी लिखना है आपको, सप्लायर मेसर्स एड्रेस स्टेट देन डेट इनवॉइस नंबर एंड GST IN नंबर, ये सभी आपको लिखना है, ओके सो ऑलरेडी दे आर गिवन। अनदर कॉन्सेप्ट पर्टिकुलर्स कितना दिया है, दे आर टेकन द रेट ऑफ मोबाइल बैटरी, सो द कंज्यूमर टेकन द मोबाइल बैटरी, एक मोबाइल बैटरी उन्होंने खरीदी की है कंज्यूमर ने, बिजनेस टू कंज्यूमर मतलब एक बिजनेस से कंज्यूमर ने क्या खरीदी किए हैं और व्हाट दे आर टेकन मोबाइल बैटरी, उसका कॉस्ट कितना है 200 रुपीज है, उस मोबाइल बैटरी का कॉस्ट कितना है 200 रुपीज है, रेट ऑफ जीएसटी कितना है 12% जीएसटी है उसके ऊपर, इस 1200 रुपीज के ऊपर कितना जीएसटी लगा है 12%, HSN नंबर उस बैटरी का HSN नंबर कितना है, उस बैटरी का HSN नंबर इट इज नथिंग बट प्रोडक्ट नंबर, ओके ऑलरेडी वी डिस्कस HSN नंबर मतलब क्या है, ओके ये क्या इंडिकेट करता है प्रोडक्ट नंबर, इस बैटरी का प्रोडक्ट नंबर कितना है 8507, वन पीसी इंडिकेट्स वन पीस मतलब मोबाइल बैटरी आप कितने ले रहे हो, एक ले रहे हो मोबाइल बैटरी, आप कितने ले रहे हो एक ले रहे हो। इफ देर आर इफ यू आर टेकन टू बैटरीज लेते थे, इधर क्या रहता था टू पीस रहता था, ओके सो आप ले रहे हो, कंज्यूमर ले रहा है कितना एक पीस ले रहा है। सो रेट ऑफ हेडफोन सेकेंड उन्होंने ले रहा है, हेडफोन ले रहा है सो उसका रेट कितना है 750 रुपीज है, रेट ऑफ जीएसटी कितना है 18% है, HSN नंबर उसका हेडफोन का HSN नंबर दिया है और वन पीस लेने वाला है। सो दीज आर द इन्फॉर्मेशन, दिस इज द क्वेश्चन, दिस क्वेश्चन दे आर गिवन, सभी इंफॉर्मेशन उन्होंने दिया है, आपको करना है टैक्स इनवॉइस, उसका टैक्स इनवॉइस प्रिपेयर करना है, ओके सो विल स्टार्ट। इधर देखो हमने ऑलरेडी प्रिपेयर करके रखा हूँ, सो इफ यू वॉन्ट टू प्रिपेयर इट टेक्स लॉट ऑफ टाइम, दैट्स वाई आई प्रिपेयर्ड ऑलरेडी। देखो टैक्स इनवॉइस ऑफ गुड्स परचेज क्यों गुड्स परचेज का टैक्स इनवॉइस बनाया है हमने, बिकॉज ये कंज्यूमर क्या कर रहा है, बिजनेस मैन से क्या ले रहा है, ये
ये सभी मोबाइल बैटरी ले रहा है और हेडफोन ले रहा है, दैट इज नथिंग बट इट इज गुड्स परचेज, गुड्स परचेज सैंपल, ये सैंपल पेपर हमने बनाया है। सप्लायर देखो ए टू जेड, सो आपका नाम डालना है, इट्स नॉट स्वीट मार्ट, ए टू जेड इलेक्ट्रॉनिक्स लिखना है आपको, इलेक्ट्रॉनिक्स बिकॉज इलेक्ट्रॉनिक्स बिकॉज इट इज ए इलेक्ट्रॉनिक्स कॉन्सेप्ट है, मोबाइल बैटरी और हेडफोन दोनों क्या है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, सो ए टू जेड इलेक्ट्रॉनिक्स। यू कैन गिव एनी नेम, दे आर नॉट गिवन एनी एड्रेस और दिस वन, यू कैन गिव एनी नेम हियर, ओके, एंड वी आर गिवन 143 शिवाजी, यू कैन गिव यूअर एड्रेस ऑल्सो, नो प्रॉब्लम, ओके, सो आई गिवन दिस वन 143 शिवाजी रास्ता मुंबई 40001, दिस इज द पिन कोड महाराष्ट्र, मोबाइल नंबर ऑल्सो वी आर गिवन एंड ईमेल ऑल्सो वी आर गिवन, ओके, ए टू जेड एट gmail.com। देन जीएसटी आई एन नंबर ऑल्सो यू शुड गिव, जीएसटी आई एन नंबर कंसिस्ट ऑफ हाउ मेनी नंबर्स, 11 नंबर्स, दीज टू दैट इज द स्टेट कोड एंड दिस आर द अप टू दिस, दीज आर द पैन नंबर्स एंड वन इज द 125, दीज आर द थ्री नंबर्स, ओके, सो दिस इसको हम बोलेंगे जीएसटी आई एन नंबर, जीएसटी आइडेंटिफिकेशन नंबर, ओके, सो जीएसटी आई एन नंबर, सो इनवाइस नंबर ऑल्सो जीएसटी बार 1110, देन इनवाइस डेट कितना है 31 जुलाई, यू कैन गिव एनी डेट, आप कौन सा भी डेट इधर डाल सकते हो, ओके, लेकिन डेट रहना चाहिए बिकॉज दे टोल्ड हियर, एड्रेस रहना चाहिए, एड्रेस मतलब ये हो गया, स्टेट रहना चाहिए, स्टेट मतलब महाराष्ट्र हो गया, बाद में डेट रहना चाहिए, डेट इज हियर, देन इनवाइस नंबर रहना चाहिए, इनवाइस नंबर इधर है, जीएसटी बार 1110, जीएसटी आई एन रहना चाहिए, सो ये सभी कॉन्टेक्ट कंटेंट्स इसमें रहना चाहिए, ओके, बाद में पर्टिकुलर्स दिए उन्होंने, क्या है मोबाइल बैटरी, सो फर्स्ट मोबाइल बैटरी लिए, उसका एचएसएन कोड रहना चाहिए, मोबाइल बैटरी का एचएसएन कोड कितना दिए उन्होंने, 8507, ओके, सो 8507 एचएसएन कोड है, नेम ऑफ द प्रोडक्ट कौन सा है, मोबाइल बैटरी है, रेट कितना है उसका, 200 रुपीज है, सो ऑलरेडी दे आर गिवन हियर 200 रुपीज, ओके, 200 रुपीज दिए उन्होंने, क्वांटिटी कितना है, वन क्वांटिटी है, दैट इज नथिंग बट वन पीस है, ओके, सो 1 × 200 कितना हुआ, 200 रुपीज हो गया, सो इधर टू क्वांटिटीज रहता तो, इधर टू क्वांटिटीज रहता तो क्या होता था, 2 × 200 इधर 400 होता था, सो टैक्सेबल अमाउंट 400 होता था, लेकिन इधर कितना सिंगल पीस है, सो 200 × 1 200 हो गया, ये टैक्सेबल अमाउंट हो गया, ओके, बाद में उसका 6% बिकॉज 12% इज द जीएसटी है, 12% जीएसटी है मतलब उसका सीजीएसटी कितना हुआ, हाफ ऑफ 12%, दैट इज नथिंग बट 6% हो गया, सो 6% ऑफ 200 आपको फाइंड आउट करना है, सो 6% × 200 कितना हुआ, 6/100 × 200, सो कितना हुआ, ए जीरो कैंसिल हो गए, 6 × 2 = ₹12 हो गया, सो ₹12 इज द सीजीएसटी हो गया, ओके, ये 12 रुपीज सीजीएसटी हो गया, एसजीएसटी भी कितना होता है, 12 रुपीज होता है और परसेंटेज भी सेम रहता है, सो 6% एसजीएसटी है और 12 रुपीज उतना ही आएगा, इधर 12 रुपीज आएगा, सो टोटल अमाउंट कितना हुआ, देखो ये 200 रुपीज प्लस ये 12 रुपीज सीजीएसटी, ये एसजीएसटी 12 रुपीज, सो 12 + 12 = 24, 24 + 200 इट बिकम्स 224 रुपीज, आई होप यू आर अंडरस्टूड, दिस बिकम्स द टोटल। सिमिलरली आपको हेडफोन का फाइंड आउट करना है, एचएसएन कोड दिया है, हेडफोन का एचएसएन कोड मालूम है, सो रुपीज दिए है 750 रुपीज, रेट कितना है, हेडफोन का रेट कितना है 750 रुपीज है, क्वांटिटी कितना है, वन क्वांटिटी वन पीस दे आर गिवन ईयर वन पीस, उसका रेट भी दिए है 750 रुपीज, 9%, क्यों 9%, बिकॉज 18% जीएसटी है, सो 18% जीएसटी मतलब 9% सीजीएसटी हुआ और 9% एसजीएसटी हुआ, 9% एसजीएसटी, सो 9% ऑफ 750 आपको फाइंड आउट करना है, सो 9% ऑफ 750, सो कितना हुआ, 9/100 × 750, सो ये आंसर आएगा, ये जीरो होगा, 7.5 × 9, इफ यू डू इट 7.5 × 9 आपका आंसर आएगा 67.50, ओके, आपको ये जीरो इधर लिए तो क्या होगा, 7.5 होगा, सो 7.5 × 9 किए तो आपको आंसर आएगा 67.50, सो ये हो गया सीजीएसटी,
रुपीज. सिमिलरली इधर भी सीजीएसटी उतना ही, एसजीएसटी उतना ही आएगा 67.50. सो ये दोनों ऐड किए तो कितना हुआ, 60 + 60 = 120, 135 हो गया. सो 135, 67.5, 67.5, 135 हो गया. 135 प्लस 750, सो 135 प्लस 750 इट बिकम्स 885 हो गया. 885. सो आपको टोटल रुपीज फाइंड आउट करना है. टोटल रुपीज इधर कितना हुआ, 67.5 प्लस 12 इट बिकम्स 69.50. 69.50, ओके. सिमिलरली सॉरी 79.50 इधर हो गया 79.50, और इधर टोटल कितना हुआ, 224 + 885. इतना हुआ, आंसर इज 59.8201 कैरी ओवर 8 to 10, 10, 11. सो आंसर इज, टोटल आंसर आ गया 1109. सो टोटल अमाउंट पे बाय पेड बाय द कंज्यूमर कितना है, कंज्यूमर कितना है 1109. ओके, आई होप यू अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट. सो दिस इज द टैक्स इनवॉइस. इतना अमाउंट, टोटल अमाउंट कितना देना चाहिए कंज्यूमर ने, 1109 देना चाहिए, इंक्लूडिंग ये सभी टैक्स. देखो इधर इस 885 में टैक्स इंक्लूड हुआ है 67.50 और 67.50 ऑलरेडी इधर इंक्लूड हुआ है. सिमिलरली इसमें भी इंक्लूड हुआ है ये 12 रुपीज और ये 12 रुपीज इंक्लूड हुआ है. सो ये टोटल अमाउंट हो गया उस हेडफोन प्लस बैटरी का प्लस जीएसटी भी हो गया उसमें. ओके, सो नेक्स्ट प्रॉब्लम विल डिस्कस, दैट इज द 7th प्रॉब्लम. प्रिपेयर बिजनेस टू बिजनेस टैक्स इनवॉइस. सो बिजनेस टू बिजनेस मतलब इधर आएगा आपको सर्विस टैक्स और इनवॉइस टैक्स. टैक्स इनवॉइस सर्विस आएगा, सर्विस सैंपल आएगा एज पर द डिटेल्स गिवन बिलो. बी टू बी मतलब हियर लास्ट टाइम इट इज बी टू सी था, तब आपको एक सैंपल आया था, वो गुड्स सर्विस सैंपल आएगा, गुड्स सैंपल आएगा. ओके, टैक्स इनवॉइस ऑफ गुड सर्विस, टैक्स इनवॉइस, इनवॉइस ऑफ गुड सैंपल आएगा वो. लेकिन बी टू बी रहा तो बी टू बी नथिंग बट इट इज बिजनेस टू बिजनेस आएगा, तो टैक्स इनवॉइस कौन सा आएगा, टैक्स इनवॉइस आएगा उधर सर्विस, सर्विस आएगा उधर. ओके, सर्विस सैंपल आएगा. ओके, ये आपको रिमेम्बर करना है. दो दो टैक्स इनवॉइस हम स्टडी किए थे, गुड्स सैंपल और अनदर वन इज सर्विस सैंपल, टैक्स इनवॉइस ऑफ सर्विस सैंपल. ओके, सो दिस वन वी विल डिस्कस हियर. सो उन्होंने दिया है इनवॉइस एज पर द डिटेल्स गिवन बिलो. नेम द सप्लायर, सप्लायर देना है आपको, एड्रेस देना है, डेट एक्सेट्रा एज योर चॉइस, आपके चॉइस के ऊपर कौन सा भी एड्रेस देना है, कौन सा भी सप्लायर देना है और उसको डेट देना है, बाद में देना है, सप्लायर का नेम देना है, एड्रेस देना है, स्टेट देना है कौन सा स्टेट है, जीएसटी आई एन नंबर देना है, इनवॉइस नंबर देना है, डेट रेसिपिएंट देना है, नेम देना है, एड्रेस देना है, स्टेट, जीएसटी आई एन, ये सभी आपको उस इनवॉइस में रहना चाहिए. सो आइटम्स कौन से दिए, देखो पेंसिल बॉक्सेस, सो पेंसिल बॉक्सेस 100 पेंसिल बॉक्सेस लेना है आपको. ओके, बिजनेस टू बिजनेस है इट इज, सो बी टू बी दैट इज नथिंग बट बिजनेस है. सो बिजनेस के लिए आपको पेंसिल कितने लेने हैं, 100 बॉक्सेस पेंसिल के लेने हैं. HSN नंबर, पेंसिल का HSN नंबर है 3924. रेट कितना है, एक पेंसिल को, एक पेंसिल बॉक्स को, एक पेंसिल बॉक्स को कितना रुपीज है, 20 रुपीज है, कितना 20 रुपीज है. ओके, एक पेंसिल बॉक्स को 20 रुपीज है, लेकिन लेने वाले कितने बॉक्सेस, 100 बॉक्सेस लेने वाले. जीएसटी कितना है, 12% है. ओके, एवरीथिंग दे आर गिवन. सिमिलरली जिक्सॉ पजल्स 50 है, उसमें HSN नंबर क्या है, 9503 है. रेट कितना है, 100 रुपीज है. सो एक एक जिक्सॉ पजल कितना रुपीज है, 100 रुपीज है, लेकिन कितने लेने वाले हैं उन्होंने, 50 जिक्सॉ पजल्स लेने वाले. ओके, जीएसटी कितना है, 12%. सो आपको एक टैक्स इनवॉइस बनाना है. ओके, सो वील डू इट. देखो इधर हमने बनाया है ऑलरेडी, अदरवाइज इट टेक्स लॉट ऑफ टाइम, दैट्स वाई इधर ही ये किया हूँ मैंने.
सो देखो सप्लायर कौन सा है, एक्स एंटरप्राइजेस, कौन सा भी एंटरप्राइजेस दे दो आप, एक्स दे दो, वाई दे दो, एबीसी एंटरप्राइज दे दो, आपके ऊपर है, एज पर यूअर चॉइस दे आर गिवन द कॉन्सेप्ट हियर, एज पर यूअर चॉइस, आपका चॉइस कैसा रहता है वैसा आपका नाम देना है इधर, ओके, एक्स एंटरप्राइज 28/4 नेहरू नगर मुंबई, और ये पिन कोड नंबर देना है। बाद में दे टोल्ड जीएसटी आईएन नंबर आपको देना है, डेट देना है, डेट देना है, डेट ऑल्सो यू कैन गिव एनी डेट, देन इनवाइस नंबर देना है, जीएसटी ये कौन सा भी आप दे दो, जीएसटी बार 200, 300, 400, 500, 001 कौन सा भी दे दो इनवाइस नंबर, गणेश स्टोर टू गणेश स्टोर, सो ये सप्लायर कौन सा है, एक्स एंटरप्राइज है, ये किसको सप्लाई कर रहा है, गणेश स्टोर को सप्लाई कर रहा है, ओके। आई वेयर टेकन गणेश स्टोर बिकॉज इट इज अ पेंसिल बॉक्सेस पजल्स, वो एक स्टोर है, प्लेस ऑफ डिलीवरी किधर है, गणेश स्टोर दादर मुंबई, ये सभी दिया है, इनवाइस नंबर दिया है और ये डेट दिया है, ओके। सो डिस्क्रिप्शन ऑफ गुड्स देखो, पेंसिल बॉक्सेस कितने हैं टोटल, पेंसिल बॉक्सेस है, एचएसएन कोड दिया है उन्होंने 3924, सो ऑलरेडी दे आर गिवन पेंसिल बॉक्सेस 3924, उसके क्वांटिटीज कितने हैं, देखो ये तो सेम रहेगा, डिस्क्रिप्शन ऑफ गुड्स, गुड्स लिखना है इधर, एचएसएन कोड लिखना है, क्वांटिटी लिखना है, रेट लिखना है और अमाउंट लिखना है। उधर क्या था, जीएसटी डिफरेंट लिया था, जीएसटी सीजीएसटी डिफरेंट लिया था, वो कौन सा था, बी टू सी रहा तो वो पैटर्न करना है आपको, और बी टू बी रहा तो बी टू बी दैट इज बिजनेस टू बिजनेस मतलब ए करना है आपको, ओके ऐसे करना है। सो एचएसएन कोड हो गया, पेंसिल बॉक्सेस का एचएसएन कोड इधर दिए उन्होंने 3924, क्वांटिटी कितने 100 क्वांटिटीज है इधर दिए, पेंसिल बॉक्सेस कितने चाहिए आपको, 100 पेंसिल बॉक्सेस चाहिए, ओके 100 पेंसिल बॉक्सेस चाहिए, रेट कितना है, एक पेंसिल बॉक्स का रेट कितना है 20 रुपीज़ है, सो 20 × 100 किया तो आपको टोटल अमाउंट कितना देना चाहिए, 2000 रुपीज़ देना चाहिए, क्योंकि 100 पेंसिल बॉक्सेस आप ले रहे हो लेकिन एक पेंसिल बॉक्स का रेट कितना है 20 रुपीज़ है, सो 20 × 100 कितना हुआ 2000 हो गया। सिमिलरली जिक्सॉ पेंस पजल्स, सो उसका एचएसएन कोड व्हाट इज द एचएसएन कोड दैट इज 9503, क्वांटिटी व्हाट इज द क्वांटिटी, हाउ मच इज द क्वांटिटी, 50 क्वांटिटी इज देयर, सो 50 क्वांटिटी रेट, व्हाट इज द रेट फॉर वन जिग्सॉ पजल्स, रेट इज 100 रुपीज, सो व्हाट इज द 50 क्वांटिटी, यू दे आर परचेजिंग 50 क्वांटिटी, सो 50 × 100 इट बिकम्स 5000, प्लीज अंडरस्टैंड, इसको अंडरस्टैंड करो, क्वांटिटी कितना है 50 क्वांटिटी, 50 पजल्स लेने वाले हो आप, एक पजल का रेट कितना है 100 रुपीज़ है, सो आपको मल्टीप्लाई करना है 50 × 100 5000, सो 5000 रुपीज़ क्या हुआ उसका रेट हुआ, सो टोटल अमाउंट कितना हुआ, ये 2000 प्लस ये 5000 टोटल अमाउंट हो गया 7000, ओके। बाद में आपको लेस डिस्काउंट, डिस्काउंट कुछ भी नहीं है इधर, डिस्काउंट कुछ भी नहीं है बिकॉज डिस्काउंट दे आर नॉट टोल्ड एनीथिंग इन दिस प्रॉब्लम, दे आर नॉट गिवन एनी डिस्काउंट, सो टैक्सेबल वैल्यू कितना है, टैक्सेबल वैल्यू वही है, यही 7000 टैक्सेबल वैल्यू है, ओके यही 7000, इस 7000 के ऊपर आपको अभी क्या लगाना है, जीएसटी लगाना है, ओके जीएसटी कितना है 12% है, सो 12% जीएसटी है, मतलब ये 7000 दोनों मिला के है, इसमें 7000 में जिग्सॉ पजल्स भी है और पेंसिल बॉक्सेस भी है, ये दोनों मिला के 7000 आया है, ओके सो इसके ऊपर आपको देखो पेंसिल बॉक्सेस का भी 12% जीएसटी है, सिमिलरली जिग्सॉ पजल्स का भी 12%, सो दैट्स व्हाई वी विल टेक अ 6% सीजीएसटी इसके ऊपर 7000 के ऊपर और एचजीएसटी 6%, देखो अभी 6% ऑफ 7000 आप कैसे फाइंड आउट करोगे, 6% ऑफ 7000, सो ये रफ वर्क है, आपको रफ वर्क इधर नहीं करना है, स्पेस नहीं है, दैट्स व्हाई आई एम डूइंग हियर, ओके लेकिन आपको रफ वर्क अलग करना है, ओके सो 6% ऑफ 7000, सो 6/100 × 7000, सो कितना हुआ, ए 00 कैंसिल हुआ, 7 × 7 = 42, 420 हुआ, सो 420 रुपीज़ आपको क्या हुआ, सीजीएसटी होगा, 420 रुपीज़ आपको सीजीएसटी लिखना है इधर। बाद में एचजीएसटी कितना है, सिमिलरली 6% ऑफ 7000, सो वो भी हो गया 4
20 rupees. सो टोटल अमाउंट कितना हुआ, देखो 7000 तो पहले देने ही वाला, देना ही है, प्लस 420 rupees क्या है, 420 rupees सीजीएसटी है और 420 rupees एसजीएसटी है. सो ये टोटल ऐड करने के बाद आपको मिलेगा 7840 rupees. सो आपको टोटल ये जीएसटी मिला के, ये जीएसटी भी है प्लस ये 7000 है, तो टोटल अमाउंट आ गया दैट बिजनेस दैट विच वन गणेश स्टोर शुड पे हाउ मच अमाउंट, 7840 rupees. ओके, आई होप यू अंडरस्टूड द प्रॉब्लम. बाद में फ्यूचर्स ऑफ जीएसटी, सम फ्यूचर्स दे आर गिवन इन योर बुक, दे आर गिवन सम फ्यूचर्स, फ्यूचर्स ऑफ जीएसटी मीन्स कैरेक्टरिस्टिक्स, और यू कैन से कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ जीएसटी और फ्यूचर्स ऑफ जीएसटी. सो देर आर जीएसटी के सम कॉन्सेप्ट दे आर गिवन, सो यू शुड रिमेंबर दिस कॉन्सेप्ट. मेनी इनडायरेक्ट टैक्सेस आर सबमर्ज्ड अंडर जीएसटी, ऑलरेडी आई टोल्ड देर आर लॉट ऑफ टैक्सेस इन आवर इंडिया एंड दोज टैक्सेस आर कन्वर्टेड इन टू सिंगल जीएसटी. ओके, सो दैट्स वाई दे टोल्ड मेनी इनडायरेक्ट टैक्सेस आर सबमर्ज्ड अंडर जीएसटी. दिस इज द वन फीचर और कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ जीएसटी, नो डिस्प्यूट बिटवीन गुड्स एंड सर्विसेस. सो there is only one tax is there, that's why GST, so that's why there is no dispute. मतलब there is उसमें कुछ भी problem नहीं है goods और services के बीच में. State wise registration for traders, so whatever GST company is there or GST government department is there, that is state wise it is there. So state wise nomenclature is there. For example, Maharashtra ka code, if there is 27, then Tamil Nadu ka code, it may be 28. I am taking example, okay? So, state-wise distribution is there. That is the traders. Traders distributed state-wise. GSTIN holder needs to keep all the records and should pay GST in time. So, every GSTIN holder, so everyone will get the GSTIN number, okay? And that GST he should pay or he should keep the records as well as he should pay the GST at a particular time. Okay, so that is very important concept comes in features of GST. Then transparency. So previous what was there? Previous aapke paas kitne lot of ye the kya taxes the? So udhar transparency nahi tha. ट्रांसपेरेंसी मतलब मालूम नहीं होता था कि कौन टैक्स भरता है कौन टैक्स नहीं भरता है, लेकिन जीएसटी आने के बाद ये ट्रांसपेरेंसी हो गया. ट्रांसपेरेंसी मतलब उसमें कोई करप्शन नहीं होगा. ओके, सो करप्शन नहीं होगा. सो ये जीएसटी हमारे कस्टमर के लिए बहुत हेल्पफुल है. सो ट्रांसपेरेंसी इन ट्रांजेक्शन. दिस टैक्स सिस्टम इज सिंपल एंड ईजी टू अंडरस्टैंड. आपको अंडरस्टैंड करने के लिए ये सिंपल है और ईजी है, क्योंकि इसको सीजीएसटी भी सेम रहेगा और एसजीएसटी सेम रहेगा. सो यू कैन अंडरस्टैंड वेरी सिंपली. और ये दोनों मिला के क्या होगा, जीएसटी होगा. लेकिन इधर टैक्सेस अलग अलग थे पहले, जीएसटी आने से पहले वो टैक्सेस अलग अलग थे. सो उसको अंडरस्टैंड करना बहुत डिफिकल्ट था. ओके, सो दिस जीएसटी इज अंडरस्टैंडेबल एंड वेरी सिंपल इट इज. इंक्रीज इन क्वालिटी ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज एज दे आर ग्लोबली competitive. So because of GST the quality of goods and services increase hua hai. Boost to make in India project. So make in India project already we are started in our India. So us project ko increase karne ke liye ye GST help hua hai. Okay, technology driven tax system leads to speedy decision. So speedy decisions matlab decision lene ka टाइम वो कम हुआ है. सो स्पीड से डिसीजन आप ले सकते हो. ओके, सो गुड्स एंड सर्विस टैक्स सिस्टम इज ए ड्यूअल मॉडल एज इक्वल अमाउंट ऑफ टैक्स इज लेवल्ड बाय सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट. ओके, सो ये क्या है, ड्यूअल मॉडल है. ड्यूअल मॉडल मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट कितना टैक्स लेता है. सेंट्रल गवर्नमेंट, देर आर टू गवर्नमेंट्स इन आवर इंडिया, सेंट्रल गवर्नमेंट एंड स्टेट गवर्नमेंट. ओके, सो स्टेट गवर्नमेंट कितना टैक्स लेता है उतना ही टैक्स कौन लेगा, सेंट्रल गवर्नमेंट लेगा. दैट्स व्हाई इट इज अ ड्यूअल मॉडल सिस्टम. आई होप यू अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट. बाद में आपको डिस्टर्ब करें
ये करेंगे टाइप्स ऑफ टैक्सेस अंडर जीएसटी. सो देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ टैक्सेस आर देयर अंडर जीएसटी. सो दोस टैक्सेस वी विल डिस्कस. सीजीएसटी एंड एचजीएसटी ऑलरेडी वी डिस्कस. सीजीएसटी गो फॉर द सेंट्रल गुड्स एंड सर्विस टैक्स एंड एचजीएसटी मीन्स स्टेट एंड गुड्स एंड सर्विस टैक्स. ओके यूटीजीएसटी मीन्स यूनियन टेरिटरी गुड्स एंड सर्विस टैक्स टैक्स लेवल फॉर ट्रेडिंग विद इन स्टेट. सो इफ द प्रोडक्ट इज परचेजिंग एंड सेलिंग प्लीज अंडरस्टैंड परचेजिंग प्लस सेलिंग इट इज टेकिंग प्लेस विद इन स्टेट. मतलब आप एक महाराष्ट्र से ही ले रहे हो क्या, एक प्रोडक्ट ले रहे हो और उसको महाराष्ट्र में ही सेल कर रहे हो. सो उसको हम बोलते हैं सीजीएसटी और एचजीएसटी टैक्स लेवल ट्रेडिंग विद इन स्टेट. ओके सो इंट्रा स्टेट बोलते हैं उसको. तब हम कौन सा ये लगाने वाले हो, जीएसटी लगाने वाले हो, सीजीएसटी और एचजीएसटी. सो कंपोजिशन स्कीम फॉर दो जीएसटी आई एन होल्डर्स कंपोजिशन स्कीम आएगा आपको. कंपोजिशन स्कीम जीएसटी आएगा, ये सेकेंड जीएसटी है हम स्टडी करने वाले हो. ये ओनली वन जीएसटी दैट इज द सीजीएसटी एंड एचजीएसटी वी विल स्टडी. ये कंपोजिशन स्कीम और आईजीएसटी ये हम स्टडी नहीं करने वाले हो. ओके इन योर सिलेबस देर इज नो आईजीएसटी और कंपोजिशन स्कीम. इन कंपोजिशन स्कीम व्हाट विल हैपन इफ द टर्नओवर टोटल टर्नओवर एनुअल टर्नओवर इज बिटवीन 20 lakhs to 1.5 crores. सो 20 lakh इफ एनी वन कंपनी इज देयर से कंपनी ये उसका टर्नओवर कितना है एक 20 lakh से कितना है 1.5 crore है. सो तब आप कंपोजिशन स्कीम आएगी. सो उसमें जीएसटी का कॉन्सेप्ट अलग रहेगा. ओके कंपोजिशन स्कीम आएगी सो उसको पे जीएसटी विथ स्पेशियल रेट. सो उसका स्पेशियल रेट्स अलग रहता है इस जीएसटी से. इस सीजीएसटी और एचजीएसटी है इस जीएसटी से इसका स्पेशियल रेट वो 18% 28% और 12% हम लिए थे उस इसका रेट ज्यादा रहता है. ओके क्यों, इसका एनुअल टर्नओवर ज्यादा है ना 20 lakh से 1.5 करोड़ तक है. सो इसका रेट भी ज्यादा रहता है. लास्ट को आएगा आईजीएसटी टैक्स लेवल बाय सेंट्रल गवर्नमेंट फॉर इंटर स्टेट ट्रेडिंग. मतलब क्या है, अभी आप कर्नाटक से महाराष्ट्र से आप रहते हो महाराष्ट्र में और आप दिल्ली से एक प्रोडक्ट लिए हो. सो दिल्ली एक डिफरेंट स्टेट है और महाराष्ट्र एक डिफरेंट स्टेट है. सो दिल्ली से महाराष्ट्र को लाने के लिए एक टैक्स लगेगा, उस टैक्स को हम बोलेंगे आईजीएसटी टैक्स. ओके दैट इज नथिंग बट इंटर स्टेट, आई मतलब इंटर स्टेट गुड्स एंड सर्विस टैक्स. ओके आईजीएसटी टैक्स लगाएगा कब आप एक स्टेट से दूसरे स्टेट को आप प्रोडक्ट लेते हो और सेल करते हो, उसको हम बोलेंगे आईजीएसटी टैक्स. ओके आई होप यू अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट. नेक्स्ट हम स्टडी करेंगे वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट दैट इज द शेयर्स. सो शेयर स्टडी करेंगे. सो शेयर्स मतलब शेयर्स क्यों लाते हैं. पहले शेयर एक कंपनी रहती है, आई विल एक्सप्लेन फर्स्ट. एक कंपनी ए विल टेक और इसको एक कैपिटल लगता है. कैपिटल मतलब अमाउंट लगता है उस कंपनी को रन करने के लिए, नहीं तो उस कंपनी को मैन्युफैक्चर करने के लिए क्या लगता है, उसको एक अमाउंट लगता है, मनी लगता है, उसको हम बोलते हैं कैपिटल बोलते हैं. ये कैपिटल क्या करेगा, ये कैपिटल कैसे करेगा, उनको एक शेयर के फॉर्म में उस कैपिटल को डिवाइड करेगा. फॉर एग्जांपल इस कंपनी को 100 rupees लगा, ही रिक्वायर्ड, दिस कंपनी रिक्वायर्ड 100 rupees. सो व्हाट ही विल डू, हिज कंपनी विल डू, ये 100 rupees को 10 rupees में स्प्लिट करेगा और वो 10 rupees का शेयर, ये हो गया उसका शेयर 10 rupees का शेयर. ओके ये शेयर मार्केट में छोड़ देगा.
मार्केट में छोड़ देगा, ये 10 रुपीज का शेयर मार्केट में छोड़ देगा, और मार्केट से कैपिटल और इन्वेस्टमेंट लेके आएगा, दैट इज अमाउंट लेके आएगा। इस कंपनी को अमाउंट चाहिए ना रन करने के लिए, कंपनी रन करने के लिए क्या चाहिए, अमाउंट चाहिए, कितना चाहिए, 100 रुपीज चाहिए। तो उन्होंने क्या किया, 10 रुपीज का शेयर बनाया, 10 रुपीज का शेयर बनाया। सो शेयर बनाने के बाद ये 10 रुपीज का शेयर क्या किया उन्होंने, मार्केट में छोड़ दिया, मार्केट में छोड़ दिया। सो मार्केट में छोड़ने के बाद इधर शेयर होल्डर्स रहते हैं, शेयर होल्डर्स, ओके, शेयर होल्डर्स क्या करते हैं, उस 10 रुपीज डाल के, 10 रुपीज डाल के वो शेयर लेते हैं। 10 रुपीज डाल के एक शेयर लेना है, 10 रुपीज डालते हैं। बाद में ये 100 रुपीज क्या करता है, कंपनी को जाता है। ये 10 लोग मिल के क्या करते हैं, 100 रुपीज का शेयर लेते हैं, ओके, 10 रुपीज का शेयर लेते हैं। बाद में ये 100 रुपीज कंपनी में जाता है, कंपनी क्या करती है, उस 100 रुपीज यूज करके वो प्रोडक्ट बनाते हैं, प्रोडक्ट बनाती है, ओके, प्रोडक्ट बनाती है। वो प्रोडक्ट बेचने के बाद कंपनी को सम प्रॉफिट होता है, ओके, सम प्रॉफिट होने के बाद कंपनी क्या करती है, ये 10 रुपीज दे के उस कस्टमर को और ये शेयर होल्डर को 10 रुपीज भी देती है, प्लस उसमें सब ऐड करती है, वो प्रॉफिट ऐड करती है। कंपनी का सम प्रॉफिट कितना रहता है, उस प्रॉफिट के ऊपर इस शेयर होल्डर को एक्स्ट्रा अमाउंट देती है, ओके, प्रॉफिट हुआ तो। ये 10 रुपीज से शेयर कितना होगा, 12 रुपीज, 13 रुपीज, 14 रुपीज होगा, वो उस शेयर होल्डर को प्रॉफिट होगा। सो इस कंपनी को मनी भी मिलेगा इन्वेस्टमेंट करने के लिए, मनी भी मिलेगा, और इस शेयर होल्डर को क्या मिलेगा, उस प्रॉफिट का अमाउंट भी मिलेगा, ओके। लेकिन यही कंपनी आपको लॉस में गई तो क्या होगा, लॉस में गई तो यही शेयर 10 रुपीज का था, उसका वैल्यू कम होगा, ओके, उसका वैल्यू कम होगा, 9 रुपीज, 8 रुपीज, उसका वैल्यू कम होगा, तब ये शेयर होल्डर क्या होगा, लॉस में जाएगा, शेयर होल्डर भी लॉस में जाएगा, ओके। सो दिस इज द कॉन्सेप्ट रिलेटेड टू शेयर्स, ओके। सो कैपिटल बनाने के लिए और इन्वेस्टमेंट बनाने के लिए कंपनी लोगों ने क्या करते हैं, शेयर्स जनरेट करते हैं, ओके। सो दिस इज द कॉन्सेप्ट आपको मालूम रहना चाहिए, दैट्स व्हाई आई टोल्ड दिस कॉन्सेप्ट। सो देखो अभी अमाउंट रिक्वायर्ड टू स्टार्ट ए कंपनी, ओके, सो एक कंपनी है, उस कंपनी को स्टार्ट करने के लिए अमाउंट चाहिए, ओके, अमाउंट चाहिए, सो उसको हम बोलते हैं कैपिटल बोलते हैं। सो कैपिटल इज नथिंग बट अमाउंट रिक्वायर्ड टू स्टार्ट ए कंपनी इज कॉल्ड द कैपिटल, ओके। नेक्स्ट, दिस कैपिटल इज डिवाइडेड इंटू स्मॉल इक्वल पार्ट्स, सो सच एज उस कैपिटल को, इस कैपिटल को पाने के लिए अभी ये कैपिटल कितना चाहिए, से 100 रुपीज, आई हैव टेकन एग्जाम्पल। सो उसको उन्होंने क्या किया, 10 रुपीज में डिवाइड किया, 10 रुपीज में डिवाइड किया, दिस स्मॉल पार्ट इज कॉल्ड द शेयर ऑफ द कंपनी, ओके। सो इसको हम बोलते हैं, ये स्मॉल पार्ट क्या होते हैं, इस स्मॉल पार्ट को हम बोलते हैं शेयर ऑफ द कंपनी। आई एम टेकन एग्जाम्पल, 100 रुपीज आई टेकन एग्जाम्पल, बट कंपनी स्टार्ट करने के लिए 1 करोड़ चाहिए, 2 करोड़ चाहिए, 3 करोड़ चाहिए, उसको वो डिवाइड करते हैं 10 रुपीज में और 100 रुपीज में और 1000 रुपीज में, डिपेंडिंग अपॉन द रिक्वायरमेंट वो डिवाइड करते हैं। सो उसको हम बोलते हैं शेयर बोलते हैं, उस कंपनी का शेयर बोलते हैं, ओके। दिस कैपिटल इज डिवाइडेड इनटू स्मॉल पार्ट, देखो रुपीज 1 में भी कर सकते हैं, रुपीज 2 में भी कर सकते हैं, रुपीज 3, 5, रुपीज 10, रुपीज 100, कितना भी कर सकते हो, रुपीज 1000 भी कर सकते हो। अभी 1 करोड़ का है तो वो 1000 रुपीज में डिवाइड करेंगे, 1000 रुपीज में डिवाइड करेंगे, कितना शेयर हो गए, शेयर कितना होंगे, 1000 रुपीज में आपको 1 करोड़ इन्वेस्टमेंट करना है, 1000 में डिवाइड किए तो 1 करोड़ इन्वेस्टमेंट होगा। दिस स्मॉल पार्ट इज कॉल्ड द शेयर ऑफ द कंपनी, ओके। सो इस स्मॉल पार्ट को हम बोलेंगे शेयर ऑफ द कंपनी। नेक्स्ट आएगा कॉन्सेप्ट शेयर, ए शेयर इज द स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ द कैपिटल। सो टोटल कैपिटल रिक्वायरमेंट कंपनी के लिए 1 करोड़ है, सो आप उसको स्प्लिट करके 10 रुपीज और 1000 रुपीज किए हो, सो 1000 1000 1000 ऐसे रुपीज किए हो, सो इस 1000 को हम बोलेंगे शेयर बोलेंगे, ओके। द शेयर इज द स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ द कैपिटल, द वैल्यू ऑफ शेयर इज प्रिंटेड ऑन द कंपनी
सर्टिफिकेट. सो देर इज वन सर्टिफिकेट ऑफ कंपनी, सो उसके ऊपर ये 1000 रुपीज, इफ 1 करोड़ है सो 1000 रुपीज कंपनी ने डिसाइड किया है कि शेयर का वैल्यू कितना है, 1000 रुपीज है. सो कंपनी क्या करती है, कंपनी सर्टिफिकेट रहता है, एक सर्टिफिकेट रहता है उसके ऊपर शेयर का वैल्यू लिखती है, शेयर का वैल्यू कितना है, 1000 रुपीज. ओके, लाइक दिस ही विल राइट कंपनी विथ अदर डिटेल्स एंड इट इज कॉल्ड द शेयर सर्टिफिकेट. उसको हम बोलते हैं शेयर सर्टिफिकेट, इसको हम बोलते हैं शेयर सर्टिफिकेट. इसके ऊपर कंपनी का नाम रहता है, डेट रहता है, एड्रेस रहता है, सभी रहता है, कॉन्सेप्ट सभी रहता है. ओके, सो उसको हम बोलते हैं शेयर सर्टिफिकेट. नेक्स्ट शेयर होल्डर, ए पर्सन हु ओन्स द शेयर इज कॉल्ड द शेयर होल्डर. सो इसको 1000 दे के कौन खरीदता है, उस शेयर को कौन खरीदता है, उसको हम बोलते हैं शेयर होल्डर. ओके, शेयर होल्डर मीन्स इट इज नथिंग बट ए पर्सन हु ओन्स द शेयर. ओन्स द शेयर मीन्स परचेज द शेयर. ओके, परचेज द शेयर. सो कौन परचेज करता है उसको हम बोलते हैं शेयर होल्डर. द शेयर होल्डर इज ए पार्ट ऑफ ओनर. दिस शेयर होल्डर भी एक क्या होता है, एक पार्ट ऑफ द ओनर रहता है. क्यों, क्योंकि ये इन्वेस्ट करता है, 1000 रुपीज इन्वेस्ट किया रहता है, 1 करोड़ में ये शेयर लेके क्या करता है, 1000 रुपीज इन्वेस्ट करता है. सो दैट इज बिकम्स शेयर होल्डर भी एक क्या रहता है, ओनर रहता है, उस पार्ट ऑफ ओनर. ओके, उस कंपनी का पार्ट ऑफ ओनर रहता है ऑफ द कंपनी इन द प्रोपोर्शन ऑफ नंबर ऑफ शेयर्स ही और सी होल्ड्स. वो कितना शेयर लिया है उसके ऊपर उसका ओनर का डिसीजन होता है, दैट इज द शेयर होल्डर. नेक्स्ट वी विल डिस्कस स्टॉक एक्सचेंज. सो स्टॉक एक्सचेंज इज द इट इज द शेयर प्लेस, इट इज एक्चुअली इट इज प्लेस वेयर बाइंग एंड सेलिंग ऑफ शेयर्स टेक्स प्लेस. सो सी हियर, देयर इज इन मुंबई, इन मुंबई देर इज ए स्टॉक एक्सचेंज. सो एवरी डे देर इज ए सेलिंग ऑफ शेयर्स ऑल्सो टेक प्लेस, सेलिंग ऑफ शेयर्स एंड परचेजिंग ऑफ शेयर्स रहते हैं. सो एक स्टॉक एक्सचेंज है उसको हम बोलते हैं, मुंबई में एक स्टॉक एक्सचेंज है, वो एक कंपनी है, एक डिपार्टमेंट है, वो क्या करती है, प्लेस है, एक मुंबई में प्लेस है, वो क्या करती है, बाइंग एंड सेलिंग ऑफ शेयर करती है. ये बाइंग किससे करती है, ये कंपनी रहती है, कंपनी से शेयर लेती है और सेल किसको करती है, कस्टमर को शेयर करती है, और शेयर होल्डर को, शेयर होल्डर को क्या करती है, शेयर करती है. उस कंपनी को हम बोलते हैं स्टॉक एक्सचेंज, उस प्लेस को हम बोलते हैं स्टॉक एक्सचेंज. ओके, इट इज ऑल्सो नोन एज द शेयर मार्केट. आप न्यूज़पेपर में पढ़े होंगे कि शेयर मार्केट आज गिर गया है, शेयर मार्केट आज ऊपर गया है. ओके, सो ये डिपेंड्स रहता है शेयर के ऊपर. ओके, और स्टॉक मार्केट उसको हम बोल के स्टॉक मार्केट भी बोलेंगे, इक्विटी मार्केट भी बोलेंगे, कैपिटल मार्केट भी बोलेंगे, ऑल दीज नेम आर सेम, शेयर मार्केट, स्टॉक मार्केट, इक्विटी मार्केट, कैपिटल मार्केट. ओके, कंपनी शुड बी लिस्टेड इन द स्टॉक मार्केट फॉर ट्रेडिंग. सो देर आर डिफरेंट कंपनीज रहते हैं, वो कंपनीज स्टैंडर्ड कंपनीज रहते हैं, लाइक एग्जाम्पल टाटा, देन रिलायंस कंपनी, देन SBI, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ICICI बैंक, ये सभी कंपनीज रहते हैं. वो कंपनीज इस स्टॉक मार्केट में रजिस्टर्ड रहते हैं, रजिस्टर्ड, कंपनी शुड बी लिस्टेड, लिस्टेड मतलब रजिस्टर्ड रहते हैं टू सेल द शेयर्स. ओके, देन फेस वैल्यू, फेस वैल्यू मतलब द वैल्यू प्रिंटेड ऑन द शेयर मार्केट. अभी ये कंपनी रहती है, ये कंपनी है. सो ये कंपनी क्या करती है, शेयर मार्केट में शेयर डालती है. सो उसका शेयर मार्केट का वैल्यू कितना है, 1000 रुपीज है, उस शेयर का वैल्यू कितना है, 1000 रुपीज. इस ये 1000 रुपीज चेंज नहीं होता, ये किधर प्रिंटेड रहता है, प्रिंटेड रहता है शेयर सर्टिफिकेट में, शेयर सर्टिफिकेट में प्रिंटेड रहता है ये, उसको हम बोलेंगे फेस वैल्यू. उस शेयर का फेस वैल्यू क्या बोलेंगे, ये फेस वैल्यू दैट इज द FV बोलेंगे, फेस वैल्यू. ओके, द वैल्यू प्रिंटेड ऑन द शेयर मार्केट शेयर सर्टिफिकेट इज कॉल्ड द फेस वैल्यू. ओके, ये चेंज नहीं होगा, ये 1000 रुपीज कॉन्स्टेंट रहेगा, 1000 रुपीज ही रहेगा ऑफ द शेयर. इट इज ऑल्सो कॉल्ड द नॉमिनल वैल्यू और प्रिंटेड वैल्यू और पार वैल्यू. ओके, नॉमिनल वैल्यू, प्रिंटेड वैल्यू और पार वैल्यू. ओके, सो दैट इज नोन एज द फेस वैल्यू. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, फेस वैल्यू कभी भी चेंज नहीं होगा, फेस वैल्यू कॉन्स्टेंट रहेगा, दैट इज द 1000 रुपीज. मार्केट वैल्यू, मार्केट वैल्यू मतलब द प्राइस विच द शेयर्स आर सोल्ड और परचेज,
देखो अभी दिल्ली दिल्ली वो शेयर शेयर मार्केट में क्या होता है, शेयर परचेज करते हैं और शेयर सेल करते हैं, ओके। सो अभी फेस वैल्यू तो कांस्टेंट है, कांस्टेंट है, लेकिन मार्केट वैल्यू क्या होगा डिपेंडिंग अपॉन द डेली सिचुएशन, सिचुएशन ऑफ द मार्केट, सिचुएशन ऑफ द मार्केट, उस शेयर का वैल्यू इंक्रीज भी हो सकता है नहीं तो डिक्रीज भी हो सकता है, ओके। इंक्रीज भी हो सकता है, इंक्रीज हुआ तो 1100 होगा, डिक्रीज हुआ तो 900 होगा, इट मे बी 999 भी हो सकता है, 1001 रुपीज भी हो सकता है, ओके। ये डिपेंड अपॉन द डेली। सो ये 1001 रुपीज, 999, 900, 1100 ये क्या है, मार्केट वैल्यू है। सो ये मार्केट वैल्यू डिपेंड्स अपॉन द मार्केट, डेली सिचुएशन, मार्केट का सिचुएशन कैसा है उसके ऊपर डिपेंड रहता है, ओके। सो द प्राइस एट विच द शेयर्स आर सोल्ड और परचेज इन द स्टॉक मार्केट, सो इट इज कॉल्ड द मार्केट वैल्यू। सो मार्केट वैल्यू में और मार्केट में, स्टॉक मार्केट में ये शेयर कितने को परचेज किए हो, नहीं तो कितने को सेल किए हो, इसको हम बोलेंगे मार्केट वैल्यू और एमवी, ओके। आई होप यू अंडरस्टूड। मार्केट वैल्यू कंटिन्यूअसली चेंज होते रहता है, वो डिपेंड रहता है मार्केट के ऊपर, और फेस वैल्यू कंटिन्यूअसली ये कॉन्स्टेंट रहता है, ओके। सो आई होप यू अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट। नेक्स्ट डिविडेंड, डिविडेंड मतलब शेयर, व्हाट इज द डिविडेंड, द पार्ट ऑफ एनुअल प्रॉफिट ऑफ ए कंपनी विच इज डिस्ट्रीब्यूटेड पर शेयर अमंग द शेयर होल्डर इज कॉल्ड द डिविडेंड। सी हियर, आफ्टर ये कंपनी क्या करती है, पहले शेयर बेच के क्या करती है, अमाउंट कलेक्ट करती है, रुपीज 100 और 1000 रुपीज कलेक्ट किए हैं, बाद में ये क्या मैन्युफैक्चर करके प्रॉफिट बनाती है। सो इसमें प्रॉफिट में से सम अमाउंट दे विल गो गिव फॉर द शेयर होल्डर। क्यों शेयर होल्डर को देती है वो कंपनी, क्योंकि ये शेयर होल्डर इनिशियली इन्वेस्ट किया रहती है इस कंपनी में, शेयर लेके इन्वेस्ट करते हैं, 10 रुपीज का शेयर, 100 रुपीज का शेयर, ऐसे लेके वो इन्वेस्ट किए रहते हैं। दैट्स व्हाई द कंपनी विल डू द वट एवर प्रॉफिट इज देयर, ही विल शेयर दैट प्रॉफिट विद द शेयर होल्डर, ओके। सो उसको हम बोलते हैं डिविडेंड। सीयर द पार्ट ऑफ द एनुअल प्रॉफिट, सो वट एवर एनुअल प्रॉफिट इज देयर एवरी ईयर, इफ देर इज अ प्रॉफिट ऑफ दैट कंपनी, कंपनी इज गेटिंग प्रॉफिट, देन कंपनी विच इज डिस्ट्रीब्यूटेड पर शेयर अमंग शेयर होल्डर्स, उस प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट करती है किससे, शेयर होल्डर से, इसको हम बोलते हैं डिविडेंड, ओके। आई होप यू अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट। नेक्स्ट कंपेरिजन ऑफ एफयू, एफयू इज नथिंग बट फेस वैल्यू, फेस वैल्यू कब रहती है, फेस वैल्यू ऑफ शेयर, ये किसके ऊपर, शेयर सर्टिफिकेट के ऊपर, और शेयर सर्टिफिकेट के ऊपर प्रिंटेड रहती है, ओके। ये कांस्टेंट रहती है, एक कौन डिसाइड करता है फेस वैल्यू ऑफ शेयर, कंपनी डिसाइड करती है, ओके, कंपनी डिसाइड करती है। सो ये कांस्टेंट रहती है, दे विल नॉट चेंज, ये कांस्टेंट रहती है, ओके। बाद में मार्केट वैल्यू, मार्केट वैल्यू कौन डिसाइड करता है, मार्केट डिसाइड करती है, ये मार्केट कब अप होती है कब डाउन होती है, अप हुए तो मार्केट वैल्यू फेस वैल्यू से ज़्यादा होगा, मार्केट का डाउन हुए तो क्या होगा, मार्केट वैल्यू फेस वैल्यू से कम होगा, ओके। सो आपको कंपैरिजन करना है, देखो इधर कंपैरिजन कैसे करेंगे हम, सो देर आर थ्री कंडीशंस, इफ द मार्केट वैल्यू इज ग्रेटर देन द मार्केट वैल्यू इज ग्रेटर देन द फेस वैल्यू, देन दैट शेयर इज नोन एज द प्रीमियम शेयर। दिस इज वेरी वेरी यूजफुल, यूजफुल फॉर होम, कस्टमर और शेयर होल्डर, शेयर होल्डर को ये कंडीशन बहुत इंपॉर्टेंट है, शेयर होल्डर प्रॉफिट आएगा, शेयर होल्डर को प्रॉफिट आएगा कम, कब, मार्केट वैल्यू फेस वैल्यू से ज़्यादा होगा। फॉर एग्जाम्पल अभी देखो एक शेयर का 1000 रुपीज मार्केट वैल्यू है और फेस वैल्यू हो गया, सॉरी दिस इज नॉट अ फेस वैल्यू है, मार्केट वैल्यू हो गया उसका से 1100 रुपीज, सो ये प्रॉफिट हो गया किसको, शेयर होल्डर को, ओके। सो शेयर होल्डर उन्होंने लिया है 1000 रुपीज को, लेकिन उसका प्राइस अभी हुआ है 1100 रुपीज, सो 100 रुपीज प्रॉफिट में है वो शेयर होल्डर, 100 में प्रॉफिट में,
प्रॉफिट में है, सो उस शेयर को हम बोलते हैं प्रीमियम शेयर। ओके, कब कब मार्केट वैल्यू फेस वैल्यू से ज्यादा है, मार्केट वैल्यू और फेस वैल्यू इक्वल है तो उस शेयर को हम बोलेंगे पार। ओके, उस शेयर को हम बोलेंगे पार। मीन्स फॉर एग्जाम्पल फेस वैल्यू है 1000 रुपीज है और फेस वैल्यू 1000 रुपीज है और मार्केट वैल्यू भी 1000 रुपीज है, वो चेंज नहीं हुआ है, तब क्या होगा, वो शेयर क्या कहलाएगा, पार। इफ द फेस वैल्यू इज ग्रेटर देन द मार्केट वैल्यू देन द शेयर इज नोन एज द डिस्काउंट। ओके, सो यू शुड रिमेंबर फॉर ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन ने मैं आस्क मार्केट वैल्यू इज ग्रेटर देन फेस वैल्यू देन शेयर इज नोन एज प्रीमियम, मार्केट वैल्यू इज इक्वल टू फेस वैल्यू देन द शेयर इज नोन एज पार। इफ फेस वैल्यू इज ग्रेटर देन मार्केट वैल्यू देन इट्स नोन एज द डिस्काउंट। ओके, सो सम इन्वेस्टेड, सम इन्वेस्टेड मीन्स हाउ मच शेयर, सम इन्वेस्टेड मीन्स टोटल अमाउंट रिक्वायर्ड टू परचेज द शेयर इज सम इन्वेस्टेड। सम इन्वेस्टेड मीन्स वॉट यू सी हियर, इफ देर आर 10 शेयर्स, सो आई एम टेकिंग एग्जाम्पल 10 शेयर्स, 10 रुपीज के ईच शेयर्स हैं, 10 शेयर्स हैं और आप 10 शेयर्स है इस कंपनी के, ये कंपनी है और 10 शेयर्स है और रुपीज पर शेयर का रुपीज कितना है, 10 रुपीज है और आपको 3 शेयर्स लेने हैं, 3 शेयर्स लेने हैं मतलब आपको कितना इन्वेस्टमेंट करना है, 30 रुपीज इन्वेस्टमेंट करना है। ओके, ये 30 रुपीज क्या हो गया, सम इन्वेस्टेड हो गया। वो सम इन्वेस्टेड कैसे फाइंड आउट करता है, नंबर ऑफ शेयर्स, आप नंबर ऑफ शेयर्स कितना लेना है, 3 लेना है और मार्केट वैल्यू कितना है उस शेयर का, मार्केट वैल्यू 10 रुपीज है, 10 रुपीज मार्केट वैल्यू है उसका, सो 3 × 10 करना है आपको, यू विल गेट द 30। ओके, सो मार्केट वैल्यू इंटू नंबर ऑफ शेयर्स, नंबर ऑफ शेयर्स आपको कितना परचेज करना है। ओके, आपको 10 परचेज करना है और मार्केट वैल्यू ऑफ दैट पर्टिकुलर शेयर 100 रुपीज है, सो 10 × 100 कितना हुआ, 1000 रुपीज आपको पे करना है उधर। ओके, शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करना है, उसको हम बोलेंगे सम इन्वेस्टेड। आई होप यू अंडरस्टूड। सो वन एग्जाम्पल इज देयर हियर, इफ 50 शेयर्स ऑफ फेस वैल्यू रुपीज 100, सो 50 शेयर्स आर देयर, उसका फेस वैल्यू कितना है, ईच शेयर का फेस वैल्यू कितना है, 100 रुपीज है। ओके, 100 रुपीज है, सो ईच आर परचेज फॉर, मार्केट वैल्यू कितना हुआ है उसका, फेस वैल्यू 100 रुपीज था, सो मार्केट वैल्यू कितना हुआ है, 120 रुपीज हुआ है, सो फाइंड द सम इन्वेस्टेड। सो सम इन्वेस्टेड इज नथिंग बट, सम इन्वेस्टेड इज नथिंग बट मार्केट वैल्यू दैट इज MV इंटू नंबर ऑफ शेयर्स, सो नंबर ऑफ शेयर्स आप कितना लेने वाले हो। ओके, सो मार्केट वैल्यू कितना है इधर, 120 रुपीज है और नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं, 50 शेयर्स लेने वाले हो, सो कितना हुआ, 50 × 120, सो 5 × 12 = 60 और दी जीरोस, 2 जीरोस, सो रुपीज 6000 इज द सम इन्वेस्टेड, सो सम इन्वेस्टेड इज रुपीज 6000। ओके, आई होप यू अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट्स।